नाइट कॉफ। दिन भर हल्की खांसी रात को ज्यादा क्यों बढ़ जाती है? ऐसा क्यों होता है? जब हम लेटते हैं, म्यूकस और इरिटेशन थ्रोट में जमा हो जाता है, इसलिए रात को कॉफ ज्यादा फील होती है। एलर्जी, एसी की ड्राई एयर, ये सब कॉमन ट्रिगर्स है। कभी-कभी एसिडिटी या रिफ्लक्स नाइट कॉफ का रीजन हो सकता है। नाइट कॉफ को लाइटली मत लो, डॉक्टर को जरूर दिखाओ।